अस्सलाम वालेकुम। तो यार क्या हाल चाल है आपकी, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो यार ये OnePlus 8 आया है, ठीक है, बॉक्स वाला था ओरिजिनल। इसकी ना बैक टूट गई हमारे से, ये ओरिजिनल है 8 GB 128 GB वाला कंडीशन, बाकी 10/10 है। इसकी बैक टूटी है, पैनल वगैरह इसका ओके है, ठीक है, बाकी एक स्क्रैच भी नहीं है। अपडेट होगा, लाइफ टाइम चलेगी। इसके बैक पे IMEI भी लिखा हुआ है, प्रिंट हुआ है, ठीक है, कोई और इसका इशू नहीं, सिर्फ बैक टूटी है। बैग इसकी जनरल में बैक पे IMEI भी लिखा हुआ है। जिस भाई को चाहिए मेरे से रब्ता करें, रेट भी अच्छा लगा दूंगा उसको, ठीक है। बाकी एक चीज़ की आवाज़ है, हाल रोड हसन 2 में हमारी शॉप है, शॉप नंबर 1 हादी मोबाइल हाल रोड में।